हाय हाय, क्या सेक्सी बाइक लग रही है यार। निहायत ही बदतमीज राइडर हो आप। तो गाइस अभी राइड स्टार्ट हो गई है, जैसे कि आप देख सकते हो सभी निकल रहे हैं और अपन भी अब निकलते हैं। आइए आइए आइए, 2x2 2x2। Riders Group, Mr. Robin. गुड मॉर्निंग गाइस, कैसे हो आप लोग। मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग खैर ऑफिस होंगे। गाइस वक्त हो चला है 7:57, मतलब ऑलमोस्ट 8 बज चुके हैं सुबह के। और मैं अभी आ चुका हूँ सेंट्रल आयुर्वेदा रिसर्च इंस्टीट्यूट। जैसा कि आप देख सकते हो मैं बाहर मेन गेट पे खड़ा हूँ और अंदर बहुत सारे राइडर्स हैं। तो भाई आज है 5 नवंबर, अगर आप सामने देख पा रहे हो तो वहाँ पर 10 नवंबर आयुर्वेदा डे का एक बोर्ड लगा हुआ है। तो यानी कि 10 नवंबर को आयुर्वेदा डे है और आज 5 नवंबर संडे को यहाँ पर एक राइड प्लान की गई है, जिसके उपलक्ष्य में सारे राइडर्स यहाँ पर आए हुए हैं। तो यहाँ पर कौन कौन से राइडिंग ग्रुप्स आए हैं वो उसके मैंने आप लोगों को जानकारी मैंने दे दी थी अपने इंस्टाग्राम के स्टोरी में। होप आप लोगों ने देखी होगी। अगर आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं करते तो इंस्टाग्राम पे जाके फॉलो कर लो, क्योंकि सारी छोटी छोटी अपडेट्स मैं वहाँ पर पुट कर देता हूँ, आप लोगों को मिल जाती है। तो भाई यहाँ पर बहुत सारे राइडर्स आए हुए हैं। अब देखते हैं आगे क्या प्लान होता है, कहाँ जाते हैं और कैसा सब कुछ रहता है अरेंजमेंट। अभी मैं आप लोगों को दिखाता हूँ कि कितने सारे राइडर्स आए हुए हैं, कितनी सारी बाइक्स आई हुई हैं। और हमारा जो छोटा सा राइडिंग ग्रुप है लेज़ी राइडर्स, हमारा ग्रुप का एडमिन है रॉबिन सिंह। ये मेरा परम अधिकार है, ये आप मुझसे छीन नहीं सकते। हाँ हाँ। अरे ये कौन मिल गया? क्या हाल है भाई? बढ़िया भाई बढ़िया। जल्दी आने दे, अकेले भर जाऊंगा तेरे को छोड़ के, गारंटी है। और हमारी बाइक ये रही और जय की बाइक ये रही और ये रही अर्जुन की बाइक और हमारा रॉबिन है पल्सर पे 150। नमस्ते आंटी। एक ये रहा लेट के पैर छू, सही से लेट के वो तेरी नहीं है, ये मेरी नहीं है भाई। देखिए एक बार एशिया लाइन 1236 सस्ता है, बहुत सस्ता है, बहुत सस्ता है। आई हेट। अब ये मत बोलिए, वो पाइप और बैंड तुम्हें मंगवाना पड़ेगा अब इसका। भाई R15 में 27,000 रुपये का साइलेंसर लगा हुआ है, आप 1200 रुपये का बता रहे हो। मैंने सुना है रोहिणी में एडजस्टेबल लगा रहा है कोई, रिमोट कंट्रोल वाला। अच्छा, तो भाई ये हमें टी शर्ट मिली है और यहाँ पर लिखा हुआ है 8वां आयुर्वेद दिवस। तो गाइस ये देख सकते हो यहाँ पर Z900 खड़ी है। हाय हाय, क्या सेक्सी बाइक लग रही है यार। ऐसे प्रोजेक्ट का एग्जॉस्ट लगा हुआ है और बिल्कुल ही नई बाइक। वाह। A few moments later. तो गाइस अभी राइड स्टार्ट हो गई है, जैसे कि आप देख सकते हो सभी निकल रहे हैं और अपन भी अब निकलते हैं जल्दी से। गो गो गो। They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful. इनको लाइन से मतलब ही नहीं है। So get a good job, don't slack off, wake up every morning. मार्शल्स बोल रहे हैं कि 2 की लाइन मेंटेन कर रही है और ये अबे भाई वो 2 की लाइन कह रहा, वो जय बार बार यू दिखा रहा है विक्ट्री। तो गाइस पता है यहाँ पर ना 2 की लाइन मेंटेन करनी है, रो मेंटेन करनी है, बट अभी आप देख सकते हो सब इधर उधर चल रहे हैं, कोई भी लाइन से नहीं चल रहा है। ये बहुत ही गलत बात है, रूल्स फॉलो नहीं हो रहे हैं। I need whatever the hell can make me happy, and I don't think you. क्या आवाज़ है भाई 3900 की। सब लोग चल रही है क्या? या आ गया हो सिस्टम। 2 लाइन में हो दो, 2 लाइन में हो जाए, तुम लाइन में नहीं चल रहे हो। I don't give a fuck, I'ma keep chasing. This life
could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel, I think they want me to settle. There's nobody on my level, they think that work is too stressful. I think that Lovely. क्या आवाज है यार। that shit, I'm tenacious. And if you ain't, get the fuck out of my way then. Got one भाई कोई नहीं कर पाएगा ये, सारे के सारे ओवरटेक करने में लग रहे हैं। ऐसे राइड होती है, सबके सब ये सोच रहे हैं बस मेरी फोटो आ जाए कैमरे में कैसे भी करके। I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. निहायती बदतमीज राइडर हो आप, निहायती बदतमीज राइडर हो आप। यस यू बोथ ऑफ यू दोनों ओवरटेक करने में लगे हुए हैं भाई। कौन? तू भी और ये भी। हाँ यू सांप सीढ़ी बना रहे थे, मैंने देखा। कौन सी आवाज ही निकाल रहे बीच में, कैसी भाई वाली होती है मेरी। वो अलग चीज है। बात ये है कि लाइन में चलना था, कोई लाइन में ही नहीं चल रहा, कोई नहीं चल रहा था लाइन में। मैं तो बिल्कुल भी नहीं चल रहा था। तू भी जानबूझ के नहीं चल रहा था, मुझे पता है। अब यार G9 पता है, और ऊपर से वो लग रहा है उसमें सी का प्रोजेक्टर, तुम्हारा वो एग्जॉस्ट, और वो साइड से निकल जाए, वो साइड से निकल जाए और मैं शांति से खड़ा रहूँ। मैं लगता चल रहा है ना। है मैं शांति से ऐसे मतलब कि चलाता रहूँ। सो गाइस अभी राइड से सभी लोग वापस आ गए हैं और ये हमारी बाइक्स, सारी बाइक्स ऐसे लग चुकी हैं लाइन से, और यहाँ पर हमारी खड़ी है। और ये हमारे होनहार राइडर्स, ये बार बार ओवरटेक करने वाला इंसान, सबसे बढ़िया राइडर, सबसे तेज़ तर्रार राइडर। और यहाँ कुछ ब्रेकफास्ट वगैरह का सीन है, अभी वहाँ पर भी चल के आप लोगों को दिखाएंगे। सो गाइस ब्रेकफास्ट की लाइन में लगे हुए हैं जय और रॉबिन, ये लाइन लगी हुई है और यहाँ पर ब्रेकफास्ट है। अभी देखते हैं ब्रेकफास्ट में क्या है, अभी आप लोगों को भी दिखाते हैं। A few moments later. सो गाइस ब्रेकफास्ट हम ले आए हैं और ये देखो आप, ये हलवा है और यहाँ पर छोले और पनीर की सब्ज़ी है और पूड़ी और पोहा, ये है हमारा ब्रेकफास्ट। तो चलिए शुरू करते हैं। They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. A few minutes later. सो गाइस अभी हम हॉल में आ गए हैं और ये देख सकते हो पीछे की सीटें अभी खाली हैं और यहाँ पर रॉबिन हमारा एडमिन भाई बैठा हुआ है और वहाँ पर वो बिज़ी इंसान, उससे आगे एक और बिज़ी इंसान, और यहाँ पर अभी प्रोग्राम स्टार्ट होने वाला है और देखते हैं क्या क्या होता है प्रोग्राम में, आप लोगों को भी दिखाते हैं। तो जब तक पानी पीते हैं तुम हो ना। राइडर्स ग्रुप मिस्टर रॉबिन। सो गाइस ये रहा हमारे रॉबिन का पुरस्कार, ये अवार्ड। कॉन्ग्रेचुलेशंस ब्रो। यो स्नैपचैट का कीड़ा दीवारों की फ़ोटो भेजता खाली। गजब बेइज्जती है। सो गाइस अभी इवेंट हो गया है ख़त्म और अभी हम आ गए हैं बाहर, और बाहर का नज़ारा कुछ ये है और यहाँ पर हमारी बाइक और ये हमारे होनहार राइडर्स
तो रॉबिन को सर्टिफिकेट और ट्रॉफी मिली है। और एक चीज़ और है जो मैं आप लोगों को इंस्टाग्राम पे दिखाऊंगा, तो जल्दी जाओ मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लो, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, और यूज़र नेम आप स्क्रीन पे भी देख सकते हो। तो जल्दी से जाओ मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लो, और अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर देना। और अब मिलते हैं कभी दूसरी नेक्स्ट वीडियो में दूसरी राइड पे, तो तब तक के लिए टाटा। तो बाय गाइस, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। ये क्या हरकतें कर रहा है ये गंदा बच्चा।